तो हाय गाइस, फिर से वीडियो में आपका स्वागत है। ये होंडा क्रेटा गाड़ी है। इसके फ्रंट व्हील में नॉइज़ आ रहा है तो इस तरह से चलते हुए तक गाड़ी जब चल रही है तो इस तरह से नॉइज़ आ रहा है। दिखाता हूँ आपको किसको नॉइज़ था ये। खोलेंगे इसका फ्रंट व्हील तो हमने इसका टायर वगैरह खोल दिया है। और जो नॉइज़ आ रहा था ये पतरा व्हील को घस रहा था, इसलिए नॉइज़ कर रही थी गाड़ी। बताऊँ तो ये वाला पतरा नॉइज़ था, इसका था। वीडियो पसंद आया चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर ही देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।